आज हम लोग जो हाइड्रोजन से जो पॉप साउंड जो निकलता है, ठीक है ना, उसके बारे में आज हम लोग देखेंगे। ठीक है, हाइड्रोजन से पॉप साउंड जो निकलता है उसके बारे में आज हम लोग देखेंगे। तो ये मेरे पास में HCl एसिड है। ठीक है, HCl एसिड है, बहुत ही ज्यादा कॉन्सेंट्रेट HCl है। अब इसका एक ऐसा सेटअप तैयार कर लिए कि इसमें HCl रखा होगा, इस पाइप से जो है, इस पाइप से होकर के हम लोग यहाँ पर सोप वाटर रखे हैं और इसमें बबल क्रिएट कराएंगे। बबल क्रिएट कराने के बाद जब हम लोग जो है वो आग लगा कर देखेंगे, जला कर देखेंगे तो वो कैसा पॉप साउंड करता है। ठीक है ना, तो ये रहा मेरे पास में कुछ एल्यूमिनियम का फॉयल है और एल्यूमिनियम के फॉयल यानी एल्यूमिनियम को रिएक्ट कराएंगे किसके साथ में, HCl के साथ में। ठीक है ना, तो HCl के साथ में रिएक्ट करेगा और रिएक्ट करने के बाद ये क्या हाइड्रोजन गैस निकालता है और ये जो हाइड्रोजन गैस निकलेगा, ये हाइड्रोजन गैस यहाँ पर बबल के थ्रू से आकर के इसमें जमा हो जाएगा। ठीक है ना, देखते हैं इसमें हम लोग। ये रहा एल्यूमिनियम का कुछ छोटा छोटा फॉयल है। ठीक है, इसको जो है इसके अंदर हम डालेंगे। इसके बाद इसका माउथ को बंद कर देते हैं। ये इसका रिएक्शन हो रहा है। ठीक है ना, और ये हाइड्रोजन गैस निकल रहा है यहाँ से। ये बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेट है, देख सकते हैं कैसा बबलिंग कर रहा है ये। अब ये देखिए पॉप का साउंड निकला। अब इसमें भी चेक कर सकते हैं।